तो फार्मर में नमस्कार। आई होप आप सभी ठीक होंगे। आज हमने एक फीमेल के पिगलेट सेल किए हैं और अगर आपको किसी माल या बच्चों की ज़रूरत हो तो हमसे संपर्क करें और नंबर मैं आपको स्क्रीन पर दे दूँगा, तो आप हमें फॉलो कीजिए जिससे कि मैं वो भी वीडियो डालूँ तुरंत आपके पास आए। तो फार्मर भाई नमस्कार और धन्यवाद।